प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह की। पास्टर जी मेरी बहुत बड़ी गवाही है। मुझे ना 10-12 साल से बहुत तेज़ खांसी चलती थी और दवाइयाँ मैंने बहुत ली हैं। दवाई लेती, ठीक हो जाती, फिर चलने लग जाती और बहुत तेज़ खांसी चलती थी। जैसे 10-15 दिन ठीक रही या महीना 1 महीना ठीक रही, फिर चलने लग गई और फिर दवाई ली, फिर ठीक हो गई। तो मैं ऐसे 10-12 साल से ऐसे ही चल रहा था। फिर अब जब मैं 1-1.5 साल से प्रभु यीशु से जुड़ी हूँ तब मुझे फिर खांसी तब से थोड़ी कम ही चलती है मुझे। और लेकिन अभी मुझे जब हुई खांसी तो मैंने दवाई नहीं ली। प्रभु यीशु में आई तब से खांसी की दवाई एक बार ही ली। उसके बाद दवाई ली जब तो ठीक हो गई, फिर अब की फिर हुई तो मैंने दवाई नहीं लूँगी। तो बिना दवाई प्रभु यीशु मुझे ठीक करेंगे। मुझे विश्वास था कि बिना दवाई मुझे प्रभु यीशु ठीक करेंगे। और मुझे 5-10 दिन चली मुश्किल से और फिर अचानक ठीक हो गई और अब तक बिल्कुल नहीं हुई। और मैं सोचती हूँ, और पहले फ्रिज का पानी पी नहीं सकती थी, अब तो मैं ना फ्रिज का पानी पीती हूँ, फ्रिज की कुछ चीज़ भी खा लेती हूँ और मुझे खांसी नहीं चलती। फ्रिज का पानी पीने से तो बहुत चलती थी पहले, बहुत ज़्यादा, और अब तो फ्रिज का पानी पीने से भी नहीं चल रही और दवाई भी नहीं ली और ठीक हो गई। ये मेरे लिए बहुत बड़ी अद्भुत गवाही है। इसलिए थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू पास्टर जी, थैंक यू कलीसिया। आप सब बहुत खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रभु का राज्य बढ़ता रहे और जल्दी से बहुत अच्छा सा चर्च बन जाए जैसा आप चाहते हो। आमीन। जय मसीह की।